Okay, hi everyone. So today let's discuss one interesting problem. So it says the noise level in a classroom in absence of the teacher is 50 dB when 50 students are present. Assuming that on the average each student outputs the same sound energy per second, what will be the noise level if the number of students is increased to 100? Fine. So एक काम करते हैं, हम इनिशियल एंड फाइनल कंडीशन को कंपेयर करते हैं. अगर हम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स की बात करते हैं देन इनिशियली हमारे पास 50 स्टूडेंट्स हैं एंड फाइनली हमारे पास 100 स्टूडेंट्स हैं एंड ईच स्टूडेंट आउटपुट्स सेम साउंड एनर्जी. राइट, इट मीन्स जो एवरी स्टूडेंट है वो जो नॉइस प्रोड्यूस करता है उस नॉइस की जो एनर्जी है वो सभी स्टूडेंट्स की सेम है. राइट, सो अगर हम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को डबल करते हैं देन नॉइस का जो एनर्जी होगा वो भी डबल हो जाएगा. राइट, सो लेट्स से इनिशियली ई था देन फाइनली कितना हो जाएगा 2e. इट मीन्स एनर्जी पर सेकेंड दैट इज पावर वो भी डबल हो जाएगा. इनिशियली p था देन फाइनली 2p हो जाएगा एंड पावर पर यूनिट एरिया दैट इज इंटेंसिटी वो भी डबल हो जाएगा. इनिशियली अगर i था देन फाइनली कितना हो जाएगा 2i हो जाएगा. राइट, so now you can see that we know that final intensity of sound that is equal to twice of initial intensity of sound. ये हमें given है and we have to find out final sound level. Initial sound level is given 50 dB. Right, final sound level that will be 10 log final intensity of sound divided by reference intensity. ये वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है एंड इनिशियल साउंड लेवल दैट विल बी 10 लॉग इनिशियल साउंड इंटेंसिटी डिवाइडेड बाय रेफरेंस साउंड इंटेंसिटी. दिस वैल्यू इज गिवन 50 dB. राइट, नाउ यू कैन सी फाइनल साउंड इंटेंसिटी को हम ट्वाइस ऑफ इनिशियल साउंड इंटेंसिटी पुट कर सकते हैं. सो इट विल बी 10 लॉग ट्वाइस ऑफ आई इनिशियल डिवाइडेड बाय आई नॉट. नाउ इसे फर्दर सिंप्लीफाई करो. सो ये हो जाएगा 10 बाहर है लॉग ऑफ 2 प्लस लॉग ऑफ आई इनिशियल डिवाइडेड बाय आई नॉट. राइट, ये प्रॉपर्टी हमने लॉग की पढ़ी थी. लाइक लॉग ऑफ ए बी दैट इज इक्वल टू लॉग ऑफ ए बी विल बी लॉग ऑफ ए प्लस लॉग ऑफ बी. ये प्रॉपर्टीज है, आपको पता होना चाहिए. सो यहाँ पे 2 है और आई इनिशियल डिवाइडेड बाय आई नॉट है. राइट, सो 2 और ये जो आई इनिशियल बाय आई नॉट है ये प्लस में आएगा. सो यू कैन सी इट विल बी 10 लॉग 2 प्लस 10 लॉग आई इनिशियल डिवाइडेड बाय आई नॉट. दिस इज नथिंग बट इनिशियल साउंड लेवल है ना. 10 लॉग आई इनिशियल बाय आई नॉट इज इनिशियल साउंड लेवल प्लस 10 log 2. What is the value of log 2? That is 0.3. Right, so initial sound level is given 50. So 50 plus 3 that will be 53 dB. So this is the value of final sound level. I think you have understood. Let me know if you still have any confusion. We can discuss further. Okay, keep working hard. Best of luck. Bye.